ये है रेन पाइप जो जीरा, इसरगोल, रजगा इनमें काम देता है। ये किस कारण कैसे देता है भाई लोग? 15 फीट फेंकता है भाई। इसमें छेद आता है, ये देखो इधर छेद दिख रहा है। 15 फीट लंबा आता है ये पूरा कितने का आता है भाई? 1250 रुपये आएगा ये। 1250 रुपये का आएगा मात्र ये हमारी शॉप भूपनगढ़ वाली भी मिल जाएगा। भूपनगढ़ शॉप पे मिल जाएगा? हाँ, मरवाली भी मिल जाएगा। अपनी शॉप एक वहाँ की है। अच्छा, मरवाली भी मिल जाएगा। हाँ, अगर पूरा वीडियो देखना तो मेरे यूट्यूब चैनल पे दिया हुआ है।